Now let us discuss question number second. Mr. Jaychand, second A1. Mr. Jaychand, he is an Indian citizen. Left India for employment on 5th of June 2014. He has left India for employment on 5th of June 2014. Now he has regularly visited and stayed for 60 days in every previous year since then. He has been regularly coming in India for a period of 60 days. However, in financial year 22-23, he did not come to India at all. So he is basically in financial year 22-23, as per the provisions of section 6-1, he is what? Non-resident. As per the provisions of section 6-1, since he is in India, he is not in India for a period of any time, then he becomes a non-resident. But he owns a commercial building in New Delhi, which is let out. And he also set up a retail store in India, which is controlled by his brother from India. Now he has commercial and he has also set up a business in India. He provides the following information regarding his income for the financial year 22-23. Now his income from commercial building is 12 lakh rupees. And income from retail store as computed as per the provisions of the Act is 450. So his income, Indian income is what? Is Indian income is, you know, 16,50,000 rupees. And he is resident of which country? He is basically in country X. And country X does not tax any individual on their income, as there is no personal income tax regime there. So maybe in Dubai, he is maybe in Dubai, because there is no taxation on the personal income tax. Now they are asking residential status of Mr. Jaychand for the assessment year 23-24. Now the residential status of Mr. Jaychand, you have to compute what? The residential status of Mr. Jaychand. Now as per 6-1 he is non-resident, but you know, we know that section 6-1A has been inserted. Section 6-1A is there, which provides, which is given an overriding effect of the provisions of section 6-1, that he is an Indian citizen. He is an Indian citizen. First of all, he is what? An Indian citizen. Then his income, his total income, other than income from foreign sources, other than income from foreign sources, exceed rupees 15 lakhs, okay, and he is not liable to tax in any other country or territory, and he is not liable to tax in any other country or territory. In that case, as per the provisions of section 6-1A, he is deemed to be what? Resident in India. He is deemed resident in India, okay, as per 6-1A. So basically he is, deemed resident. Then when as per the provisions of section 6-6D, he will be deemed to be what? Not ordinarily resident. And every person who is deemed to be a resident under as per the provisions of section 6-1A, is deemed not ordinarily resident. So this was, you have to answer the same in this manner, okay, this information. Then they are asking, it's 2A,
टू बी, आई थिंक समथिंग इज मिसिंग समवेयर, 2A1 वॉज अबाउट दिस. सेकेंड इज प्रशांत, इज क्वेश्चन ऑफ प्रशांत, दिस पेज इज नॉट देयर, सो आई हैव टू अगेन डाउनलोड द फाइल. ओके, सो देयर वॉज सर्टेन यू नो इशू रिलेटिंग टू some file problem was there. Now second one was determine the residential status of Jaichand. This we have discussed. Will your answer change if he is citizen of foreign country? Then in that particular circumstance he will be non-resident. In that case he will be what? Non-resident. He will be non-resident in that case because he is not in India for any day during the previous year. Now next question is Mr. Prashant, age 35 years, is an Australian citizen who is settled in Australia, visits 125 days in every financial year since past 11 years. Now, say he has visited in India for a total period of 200 days during the previous year. So, basically he is in India for 182 days or more during the previous year. So he becomes a resident, he has satisfied the basic condition. And he is a resident also, say if he take, he is in 60 days or more during the previous year and 365 days or more during 4 years preceding the previous year. So 365 days or more during the 4 years preceding the previous year. So 125 into 4, that means what? 500 days. So basically he is resident and ordinarily resident because he has satisfied the condition of section 6(1) as well as he has not satisfied any of the conditions of 6(6) of NOR, that he is not he is non-resident in 9 out of 10 years, he is not non-resident in 9 out of 10 years. Besides this, he is in India for a period of say 729 days or less. He is not 729 days or less because during 7 years preceding the previous year, he is in India for how many days? Every time he is coming, so he is for 875 days. Therefore, he is resident and ordinarily resident. So first of all, his residential status is resident and ordinarily resident. Then they are asking, since he is resident, his worldwide income will be taxable. So, A, income from business in Australia, controlled from Australia, is resident and ordinarily resident. This income will be taxable. Income from business in Sri Lanka, controlled from Chennai, 16 lakhs will be taxable. Then, short-term capital gains on sale of shares of Indian company received in Australia, that will also be taxable. And income from agricultural land in Australia received there and brought into India, since he is resident, his worldwide income will be taxable. So his income will be 20 lakh rupees plus 16 lakh rupees. This agricultural income is not from Indian land, so 50,000 rupees and 2 lakh rupees. His worldwide income will be what? Chargeable to tax. So his total income will be what? 38 lakh and 50,000 rupees. So you can compute the same. Headwise also, this is PGBP income, this is capital gains, and this is income from other sources. So this question was of 4 marks, which we have discussed here. Now let us discuss about the question B part. Miss Tara, a resident individual, age 32 years. I think this question is coming in our second worksheet, properly, in which we were doing, you know, our paper. This paper we were doing here, that question was missing. Now this question is there, clear. So we'll be solving here. Miss Tara,
basically a resident individual. Ms. Tara, a resident individual, age 32 years, is a social media influencer. Tara, age 32 years, social media influencer. She makes videos reviewing various electronic items and posts the videos on social media. आजकल सोशल मीडिया पे यूट्यूब पे चैनल बना रखे हैं लोगों ने, जो क्या है, जो ये फ़ोन है साहब, इसका रिव्यू करना, और इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स का, आईपैड का, टैब्स के बहुत सारे रिव्यूज़ उनके यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर रखा है लोगों ने, उसको देखते हैं, उनको लाइक्स मिलते हैं. कंपनी वाले हो सकते हैं, उनको क्या है, वो जो प्रोडक्ट उन्होंने रिव्यू करने के लिए दिया है वो उसको दे भी दें, नी भी दें, जैसा भी है. On 1st December 22, XYZ Limited, an Indian company manufacturer of electronic cars, कार की बात हो गई यहाँ तो, इलेक्ट्रॉनिक कार आ गई, gave a brand new car having fair market value of 6 lakhs to promote on her social media page. She used that car for 7 months for her personal purposes, recorded a video reviewing of the car and then return the car to the company. ठीक है, अब यार ये पूछ रहे, यू आर रिक्वायर्ड टू डिस्कस द एप्लीकेबल provisions ऑफ द इनकम टैक्स एक्ट रिगार्डिंग डिडक्शन ऑफ टैक्स एट सोर्स इन रिस्पेक्ट ऑफ सच ट्रांजेक्शन. तो ये अपन ने देखो पढ़ा था, कहाँ पढ़ा था, जो TDS का लेटेस्ट 194R से रिलेटेड सर्कुलर आया था. तो पहले मैं वो आपको खोल के बताता हूँ हमने वो चीज़ कहाँ पड़ी थी, ये एक बार बताता हूँ मैं आपको. यहाँ देखो एक बार, इसमें खोलते हैं, आ रहा है इस पर. ये जो चैप्टर हमने पढ़ा था, वो सर्कुलर अपन ने जो डिस्कस किया था, क्लास में भी डिस्कस किया था, इसका अपन देख रहे हैं. ये देखो, ये TDS वाला चैप्टर मैंने खोला है. सारा जो अपना डिस्कशन चल रहा था, TDS से रिलेटेड, प्रैक्टिकल क्वेश्चंस जो हमने डिस्कस भी किए थे, वर्चुअल डिजिटल असेट का सर्कुलर है, अब आर के बारे में बात थी. ये देखो, ये देखो, ये देखो, ये क्वेश्चन था, क्वेश्चन नंबर 6 जो हमने डिस्कस किया था. मैनी टाइम्स अ सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर इज गिवन अ प्रोडक्ट ऑफ अ मैन्युफैक्चरिंग कंपनी सो दैट ही कैन यूज दैट प्रोडक्ट एंड मेक ऑडियो या वीडियो टू स्पीक अबाउट दैट प्रोडक्ट इन सोशल मीडिया. इज दिस प्रोडक्ट गिवन टू द इन्फ्लुएंसर अ बेनिफिट और परक्विजिट? तो अब इन्होंने बोला कि ये बेनिफिट और परक्विजिट है, ये डिपेंड करता है ऑन फैक्ट्स ऑफ ईच केस. इन केस बेनिफिट और परक्विजिट ऑफ प्रोडक्ट बीइंग कार, ये देखो कार भी आ गया है, मोबाइल, आउटफिट, कॉस्मेटिक्स एक्सेट्रा, एंड इफ प्रोडक्ट इज रिटर्न टू द मैन्युफैक्चरिंग कंपनी आफ्टर यूजिंग द पर्पस फॉर रेंडरिंग द सर्विस, तब ये क्या है, इट विल नॉट बी ट्रीटेड एज बेनिफिट और परक्विजिट. तब ये क्या नहीं माना जाएगा, बेनिफिट और परक्विजिट नहीं माना जाएगा. तो अपने ही केस में ये हुआ कि इन्होंने रिव्यू करने के लिए उसको रिव्यू यूज का उसको यूज किया और वापस से कंपनी को रिटर्न कर दिया. However, if product is retained, then it would be in the nature of benefit or perquisite and tax is required to be deducted at source under 194R. तो यहाँ पे अपना ये जो आंसर है वो बेसिकली इससे रिलेटेड जा रहा है. तो यहाँ पे देखो क्या लिखा है इन्होंने, यहाँ चल रहे थे हम, इसमें क्या किया, सिंस मिस तारा
इसलिए सर्कुलर वगैरह सब इनडेप स्टडी चाहिए होती है, ऊपर से काम नहीं चलेगा। मिस तारा हैज रिटर्न्ड द कार टू द कंपनी आफ्टर रिव्यू, ठीक है, इट डज नॉट अमाउंट टू बेनिफिट या परक्विजिट विद इन द मीनिंग ऑफ सेक्शन 194R। इसलिए क्या है, हेंस टैक्स इज नॉट रिक्वायर्ड टू बी डिडक्टेड एट सोर्स, या TDS करने की रिक्वायरमेंट नहीं रहेगी। अब दूसरा देखो, मिस अरुणा इज अ CEO ऑफ अ मल्टीनेशनल कंपनी, ये क्या है, सैलरीड एम्प्लॉई है, ये क्या है, सैलरीड एम्प्लॉई है, ठीक है। शी हायर्स मिस्टर सुरेश फॉर सप्लाई ऑफ हाउसिंग स्टाफ, इसने हायर किया यानी कॉन्ट्रैक्ट दिया, किसको कॉन्ट्रैक्ट दे दिया, सुरेश को दे दिया, कॉन्ट्रैक्ट पेमेंट्स 194C में आते हैं, सप्लाई ऑफ लेबर के लिए, हाउसिंग स्टाफ लेने के लिए, लाइक गार्डनर्स, शेफ्स, ड्राइवर्स एक्सेट्रा, एंड मेक्स फॉलोइंग पेमेंट्स टू हिम। CEO है, इसने 25 लाख रुपए प्रिंसिपल ऑफिसर हो गई एक तरह से कंपनी की, 10 अगस्त को दिए, 30 लाख रुपए दिए, ये नवंबर 22 को, अभी हर हाउसिंग स्टाफ है यानी पर्सनल कैपेसिटी में दे दिए। डिटरमाइन द अमाउंट ऑफ द टैक्स टू बी डिडक्टेड, 55 लाख है, 55 लाख का पेमेंट किया जा रहा है इनको, ठीक है। 194M के प्रोविजंस में देखो आप, अपन ने डिस्कस किया था ये 194M के जो प्रोविजंस थे उसमें अपन लोगों ने ये चीज को डिस्कस किया था, वही TDS वाला चैप्टर खोल लेते हैं। यही चीज चल रही थी, ये सब अपना टोटल डिस्कशन था। जो 194C में कवर्ड नहीं है उन लोगों को TDS करना है, ठीक है। एम में 50 लाख से ज्यादा का पेमेंट होता है, क्रेडिट होता है टू द अकाउंट ऑफ द पे, तो फिर क्या होता है, टैक्स इज रिक्वायर्ड टू बी से डिडक्टेड एट सोर्स, क्वेश्चन भी किया था उसी नेचर का। TDS बहुत इंपॉर्टेंट है सर। ये देखो, एन तक आगे ये आ गया एम, ये देखो इस तरह का था, ये जो हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके थे, या पेमेंट हुआ 194C से रिलेटेड, ठीक है। एम के अंदर क्या हो जाएगा, यहां TDS किया जाएगा, ये रहा क्वेश्चन, इसी तरह का क्वेश्चन अपना ये डिस्कशन किया था अपन ने, एक्सेलरेटेड एम्प्लॉई है,
रेजिडेंट कॉन्ट्रैक्टर को पर्सनल पर्पस के लिए पेमेंट किया है, ये देखो 25 लाख रुपए इसने 10 अगस्त को किया है, 30 लाख रुपए किया है, यानी ये 55 लाख किया है, ठीक है। तो अब यहाँ पे यही क्वेश्चन था जो पूछा गया है ना एग्ज़ाम में, यही क्वेश्चन था 194N में। तो अभी जो अपना है ये भी सेम चीज़ है, 194M से रिलेटेड प्रोविजंस में ये चीज़ पूछी गई है, दिस क्वेश्चन विच वी हैव डिस्कस्ड हेयर। और अमाउंट देख लो, अमाउंट डिफरेंट आ गया, बाकी सब चीज़ सेम थी। अमाउंट हो सकता है डिफरेंट हो, अमाउंट मैं इस पेपर में से ही पढ़ के बता देता हूँ आपको, अमाउंट कितने आ रहे हैं, देखो अमाउंट कितने आ रहे हैं, अमाउंट भी सेम ही है, सेम ही अमाउंट भी, ये देखो 25 लाख रुपए आ रहा है और ये 30 लाख रुपए आ रहा है, तारीख भी सेम है, अरे तारीख भी सेम है, तो 10 अगस्त आ रही है, 22 नवंबर आ रहा है, ये तो अपनी बुक में से ही बनाया है इसने, बिल्कुल सेम। तो कितना TDS होगा, ये 5% और 55 लाख रुपए का TDS हो जाएगा। फिर ये कह रहा है वुड योर आंसर भी डिफरेंट। अगर मिस अरुणा इज अ बिजनेस वुमन, बिजनेस मैन की जगह बिजनेस वुमन कर दिया इसने, एंड हिज की जगह हर कर देगा, ठीक है, हर बुक्स ऑफ अकाउंट्स आर नॉट ऑडिटेड इन द इमीडिएटली प्रिसीडिंग ईयर एंड पेमेंट टू कॉन्ट्रैक्टर इज फॉर व्हाट द बिजनेस पर्पस, तो भी आंसर क्या रहेगा उस केस के अंदर, सेम रहेगा जो अपन ने ऊपर पढ़ा। क्यों ऊपर सेम रहेगा, क्योंकि इसका टर्नओवर प्रिसीडिंग फाइनेंशियल ईयर में डज नॉट एक्सीड गया मैक्सिमम अमाउंट नॉट चार्जेबल टू टैक्स। तो ये अपन ने ऑलरेडी डिस्कस किया था, ये अपनी बुक में भी आ रहा है, बुक से भी देख सकते हो आप, ये अपनी ये क्लास नोट्स हैं उसमें भी आ रहा था। एक क्वेश्चन और है, ये नेशनलाइज बैंक वाला, ये भी अपन ने किया था, नेशनलाइज बैंक का केटरिंग बिजनेस का, ये या तो ऊपर आ रहा है या नीचे आ रहा है, क्वेश्चन जरूर किया है अपन ने, 194C से रिलेटेड था ये, केटरिंग कॉन्ट्रैक्ट्स। एक बार देखो, ये भी आपको दिखाता हूँ कहाँ हमारा ये डिस्कशन था प्रैक्टिकल क्वेश्चन में। बिल्कुल सेम क्वेश्चन था जो अपन ने ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है। TDS का सारा एक एक चीज अच्छी से करी थी, बुक में सारी चीजें आ रही है। प्रैक्टिकल जब आएंगे सब चीज बुक के अंदर से आती है जो अपन ने दे रखी है। अब देखो ये वाला क्वेश्चन था, बाय वर्चू ऑफ ये पार्ट थर्ड जो आ रहा है, ये बाय वर्चू ऑफ एन एग्रीमेंट विद अ नेशनलाइज बैंक, सेम है, ABC प्राइवेट लिमिटेड, यहाँ अपन ने केटरिंग ऑर्गेनाइजेशन, उसने प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है या ABC लिमिटेड कर दिया, कंपनी एंगेज इन केटरिंग बिजनेस थोड़ा जोड़ दिया, रिसीव्ड 60,000, ये देखो रिसीव्ड 50,000 पर मंथ की जगह क्या है या 60,000 पर मंथ कर दिया गया है, 50,000 की जगह फिगर क्या कर दिया, 60,000 पर मंथ कर दिया गया है, टूवर्ड्स क्या, सप्लाई ऑफ फूड वाटर स्नैक्स ड्यूरिंग ऑफिस आवर्स टू द एम्प्लॉयज। अब ये पूछ रहा है डिस्कस TDS इम्प्लीकेशन, क्वेश्चन अपन ने ऑलरेडी कर रखा है, TDS इम्प्लीकेशन के बारे में पूछा है, तो सेम अपन ने दे रखा है, 194C के अंदर यहाँ TDS हो जाएगा 194C में, क्योंकि केटरिंग कॉन्ट्रैक्ट आ रहे हैं, 50,000 की जगह आपको कुछ नहीं करना, 60,000 रुपये करना है, इंटू 12 करना है, इंटू 2% करना है, तो वर्ड बाय वर्ड सेम क्वेश्चन, सिर्फ फिगर चेंज है, जो अपनी बुक में अपन ने क्लास में डिस्कस किया था, ये वर्ड बाय वर्ड सेम क्वेश्चन ये आ रहा है। तो ये TDS के एज इट इज सेम क्वेश्चन क्या है दिए गए एग्जाम के अंदर, एज इट इज अपन ने इसको क्या है डिस्कस किया था, दोनों क्वेश्चंस आपको पार्ट मिली गए, एक अपन ने जो लेटेस्ट क्वेश्चन उन्होंने फ्रेम किया जो सर्कुलर से रिलेटेड था, ये अपन ने क्या है डिस्कस किया है, ठीक है। एग्जाम का ये सारी चीज अपन ने क्लास के अंदर ऑलरेडी डिस्कस कर चुके थे, ठीक है। तो ये क्वेश्चन था जो हम क्लास में डिस्कस कर चुके थे, ये सर्कुलर से क्वेश्चन था, ये 194C का एज इट इज क्वेश्चन, ये दोनों क्वेश्चन अपनी बुक में दे रखे हैं, ठीक है, एज इट इज क्वेश्चन है, दोनों क्वेश्चन सेम उठाए गए जो अपन ऑलरेडी क्या है डिस्कस कर चुके थे, ठीक है। तो ये TDS से रिलेटेड प्रोविजन अभी
थे, 7 नंबर का टीडीएस से रिलेटेड था, 7 नंबर का एनआर से रिलेटेड था। ये क्वेश्चन नंबर सेकंड का अपना डिस्कशन है।